माँ, हम कहाँ जा रहे हैं? बेटा, हम नदी के उस पार जा रहे हैं। उस जंगल में पक्षियों का अच्छा बसेरा है। क्या वहाँ हमारा घर है? क्या हम वहाँ आराम से रह सकेंगे? नहीं बेटा, हमारा वहाँ कोई घर नहीं है। पता नहीं हमारा गुजारा कैसे होगा, लेकिन हमें दुर्गा माँ पे भरोसा रखना चाहिए। टोनी चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया चिड़िया नदी के उस पार चले जाते हैं। तभी वह देखते हैं कि नदी किनारे एक चाय की दुकान है। वहाँ पे रानी चिड़िया और काला कौवा काम करते थे। अरे रानी चिड़िया, जल्दी से तुम चाय और पकौड़े बनाओ। मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। बस 2 मिनट, चाय बन रही है और पकौड़े भी तल रही हूँ। दूध खत्म हो गया है। ठीक है, मैं बाद में जाकर दूध भी लेते आऊँगा। पहले तुम जल्दी से चाय बनाओ, और 2 कस्टमर इंतजार कर रहे हैं और मुझे बर्तन भी धोना है। टोनी चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया चिड़िया कालू कौवे की सारी बातें सुन लेती हैं और वह माँ दुर्गा का स्मरण करके उनके पास चली जाती है। नमस्ते। आप लोगों को लगता है ज़्यादा काम पर जाते हैं। आप लोगों को किसी को काम पे रखने की ज़रूरत है। अगर आप चाहें तो आप मुझे रख सकते हैं। अरे, आप कौन हैं? आपको मैं पहली बार यहाँ देख रही हूँ। मेरा नाम टोनी चिड़िया है और यह मेरी बेटी गुड़िया चिड़िया है। हम दोनों नदी के उस पार से आए हैं। अगर आप हमें काम दे दे तो आपकी बहुत कृपा होती। कालू कौवा और रानी चिड़िया टोनी चिड़िया को काम पे रख लेती हैं और अपने घर में भी रहने के लिए जगह दे देती है। टोनी चिड़िया मन ही मन माँ दुर्गा से शक्ति और आशीर्वाद मांगती है और उनका धन्यवाद करती है। गुड़िया बेटा, कपड़े धोने के बाद घर भी साफ कर देना। जल्दी कर देना, मुझे ढाबे पर भी जाना है। रानी चिड़िया अपने सारे घर का काम गुड़िया चिड़िया से करवाने लगती है। रानी आंटी, आप रोज मुझे से घर से सारे काम करवाती हैं। अब मैं यह काम नहीं करूँगी। क्या कहा? अगर तुम काम नहीं करोगी तो मैं तुम माँ बेटी को घर से निकाल दूंगी। एक तो किराया नहीं देती हो, काम तो करना पड़ेगा, नहीं तो निकल जाओ, समझी ना। गुड़िया चिड़िया थकी हुई नजर आती है और कमज़ोर भी हो जाती है। यह देखकर टोनी चिड़िया एकदम उदास हो जाती है। गुड़िया बेटा, क्या बात है? तुम इतनी जल्दी क्यों सो गई? माँ, रानी आंटी मुझसे सारे घर के काम करवाती है और मुझे धमकाती भी है आप काम पे चली जाती हैं तो। गुड़िया बेटा, तुम मुझसे ये सब क्यों छुपा रही थी? तुम्हारे साथ इतना अत्याचार हो रहा था तो। टोनी चिड़िया माँ दुर्गा से प्रार्थना करने लगती है। हे माँ दुर्गा, आप मेरी बेटी को शक्ति दो। इस कठिनाई में अब आप ही हमारी सहारा हो। दुर्गा माँ की प्रतिमा में से एक दिव्य आवाज आती है। टोनी बेटा, तुम चिंता मत करो। अब तुम्हारी परीक्षा खत्म हुई। कल से तुम्हारे लिए एक नया मार्ग खुलेगा। कल सुबह से एक चमत्कार होगा। अगली सुबह टोनी चिड़िया अपना सामान पैक करके अपनी बेटी के साथ जा ही रही थी कि अचानक रानी कौवे की दुकान में आग लग जाती है। यह देखकर रानी कौवी और काले कौवे बहुत डर जाते हैं। अरे, आग लग गई, क्या करोगे अब? हमारा सब कुछ जल जाएगा। टोनी चिड़िया नदी किनारे जाकर पानी भर के मटके में आग बुझाने की कोशिश करती है और आग बुझ जाती है। रानी चिड़िया और काले कौवे की दुकान बच जाती है। टोनी, तुमने हमारी मदद की है। तुम्हारे बिना तो हम बर्बाद हो जाते हैं। हम तुमसे माफ़ी मांगते हैं। हम तुम्हारी बेटी से अब कभी और काम नहीं करवाएंगे। यह सब माँ दुर्गा की कृपा है। अब हम लोग यहाँ से चलते हैं क्योंकि माँ दुर्गा ने हमें नया रास्ता दिखाया है। टोनी चिड़िया और गौरी चिड़िया वह घर छोड़ के वहाँ से चली जाती हैं और जैसे ही वह अपना घर बनाने जाती है, जंगल में उसे अचानक एक फल का घर दिखता है और आसपास फल के पेड़ लगे रहते हैं। यह देखकर गुड़िया चिड़िया बोलती है, माँ, यह देखो, यह तो फल का घर है। हाँ गुड़िया बेटा, यह माँ दुर्गा की कृपा है। उन्हीं का यह चमत्कार है। तुमने धैर्य और साहस दिखाया है, इसलिए आज से यह घर तुम्हारा हुआ और इस जादुई पेड़ से जो भी फल हो उसे तुम बेचकर अपने लिए खुशियाँ ढूंढ सकती हो।
टोनी चिड़िया और गौरी चिड़िया अपने घरों में खुशी खुशी रहने लगते हैं और माँ दुर्गा से आशीर्वाद लेने लगते हैं, उनकी आस्था में लग जाते हैं।